नमस्कार, समाज कल्याणर एक नुआ अध्याय को स्वागत करछि मुचिनय। समयर प्रवाहरे विश्व इतिहास भोकर सबुठ श्रेष्ठ चित्र उत्तोलन करिछि ओडिसार मानचित्ररु। एबे भी विदेशी मानकर क्यमेरा लेन्स ओडिसार दुर्गम अंचलरे पसि खोजि बुलुछि आबटाकुआ खाउथिबा अस्थि कंकालसार मनीष छविकु। असीम चाष जमी सांगकु जंगल सम्पदरे भरा ए ओडिसा, एहार माटी तळे अमाप खनिज सम्पद, पुणि विस्तीर्ण बेलाभूमि, सबु थाई भी आज आम पछरे। आज समय आम ओडिशा को जदि किए हाथ धरी आगक नेबाको प्रयास जारी रखी, केवल ओडिशा नुहे सारा भारत को आगक नेबारे जदि किए हाथ बढ़ाई ताहले से हाथ हेउची स्वदेश जागरण मंचर हाथ, जहाँ को नहीं समाज कल्याण आज अध्याय स्वदेश जागरण मंच। ସ୍ୱଦେଶୀ ଜାଗରଣ ମଞ୍ଚ ଆଜି ଦେଶପ୍ରେମର ବହ୍ନିଟିଏ। ନିଜ ଦେଶର କୁଟୀର ଶିଳ୍ପ ପାଖରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ବଡ଼ ବଡ଼ ଶିଳ୍ପରେ ଉତ୍ପାଦିତ ହେଉଥିବା ପଦାର୍ଥ ସବୁକୁ ସମସ୍ତ ଭାରତବାସୀଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚାଇବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରଖି ଆଜି ସମୟରେ ଅନେକ ସ୍ୱଦେଶୀ ଶିଳ୍ପକୁ ପ୍ରୋତ୍ସାହିତ କରିବା ସହିତ ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ମେଳାମାନ ଆୟୋଜନ କରି ଉତ୍ପାଦିତ ଦ୍ରବ୍ୟକୁ ବିକ୍ରି କରୁଛି। ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଆମେ ସ୍ୱଦେଶକୁ ଆପଣେଇବା, ଆମ ଦେଶର ଆର୍ଥିକ ମାନଦଣ୍ଡକୁ ସୁଦୃଢ କରିବା। ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ବ୍ୟବସାୟକୁ ନେଇ ଅନେକ ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ କରାଯାଏ, ଅନେକ ମାର୍କେଟିଂ କରାଯାଏ, କିନ୍ତୁ ଭାରତବର୍ଷ ଗୋଟେ ଦେଶ ଯେଉଁଠି ବ୍ୟବସାୟିକ ଜାତି ଅଛନ୍ତି, ଯେଉଁଠି ବ୍ୟବସାୟକୁ ନେଇ ଓଡ଼ିଶାରେ କାର୍ତ୍ତିକ ମାସରେ ପର୍ବ ପାଳନ କରୁହେ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଏତେ ବ୍ରାଣ୍ଡିଂ କରୁନଥିଲୁ, ଆମେ ଏତେ ପ୍ରଚାର କରୁନଥିଲୁ ଯେ ଆମେ ଏକ ବ୍ୟବସାୟୀ ଜାତି ବୋଲି। ତେଣୁ 1991 ଠେଙ୍ଗାଡ଼ିଜୀଙ୍କର ଯେଉଁ ଚିନ୍ତାଧାରା ଆସିଲା, ଏକ ସ୍ୱଦେଶ ଜାଗରଣ ମଞ୍ଚ ମାଧ୍ୟମରେ ବିଶ୍ୱରେ ଭାରତୀୟତାକୁ, ଭାରତର ଅସ୍ମିତାକୁ, ଭାରତୀୟ ସଂସ୍କୃତି ଓ ଭାରତର ଅର୍ଥନୀତିକୁ ଯେଉଁମାନେ ଭଲ ପାଉଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଏକାଠି ହେବାର ଆବଶ୍ୟକ ପଡ଼ିଛି। ଆଉ ଏହାକୁ ପ୍ରକାଶ କରି ପରିପ୍ରକାଶ କରିବା ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଫୋରମ୍ ଆମର କାମ କରୁଛି, ଆଉ ସେ ଫୋରମ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ ସାଧାରଣ ଜନତାଙ୍କ ଭିତରେ ପହଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ଯେ ଆମ ସ୍ୱଦେଶୀ, ଆମ ଦେଶର ଅର୍ଥନୀତି, ଆମ ଦେଶର ସଂସ୍କୃତି, ଆମ ଦେଶର ପରମ୍ପରାଗତ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅତ୍ୟନ୍ତ ମହାନ ଥିଲା, ଏକଥା ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖେ ପହଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ଆମେ ପ୍ରଖର ଭାବେ ଆମେ ଯେତେ ଦୂର ପାରେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛୁ। ଉତ୍ତର ପିଢ଼ିର ଉତ୍ତରଦାୟିତ୍ୱ ଆମର, କେବଳ ଆମର, ଏକଥାକୁ ଖୁବ୍ ନିକଟରୁ ବୁଝିଛି ସ୍ୱଦେଶୀ ଜାଗରଣ ମଞ୍ଚ। ବେଉସାକୁ ଜଣେ ଯଦି ଭରସା କରୁଛି, ତାହେଲେ ତା ବେଉସା ତାକୁ ମହଣମଣ ଖୁସି ଆଣିଦେଉ, ଏକଥା କହେ ସ୍ୱଦେଶୀ ଜାଗରଣ ମଞ୍ଚ। କେବଳ କହେନି, ଏଥିପାଇଁ କାମ କରିଥାଏ। ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନତା ପ୍ରାପ୍ତି ପରଠାରୁ ଇଂରେଜମାନେ ତାଙ୍କର ସୁଚିନ୍ତିତ ଦୂରଦୃଷ୍ଟି ପକାଇ ଚିନ୍ତା ରଖିଲେ ଏ ଦେଶ ସିନା ନାମକୁ ମାତ୍ର ରାଜନୈତିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ପ୍ରାପ୍ତି କରିବ, କିନ୍ତୁ ଆର୍ଥିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଆକୁ ଆମେ ପରାଧୀନ କରି ରଖିବାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। ସେୟାକୁ ଅନୁଭବ କରି ସେ ସମୟର ଯେ ବିଶିଷ୍ଟ ଅର୍ଥନୀତିଜ୍ଞ ଥିଲେ ବ୍ରିଟେନର ଆର୍ଥର ଡଙ୍କେଲ, ତାଙ୍କୁ ଆମ ଦେଶକୁ ପଠାହେଇଥିଲା। ସିଏ ଆସି ଆମ ଦେଶର ପୃଷ୍ଠଭୂମି ବିଷୟରେ, ଏ ଦେଶର ଅସ୍ମିତା କେଉଁ ଜାଗାରେ ଅଛି, ଏ ଦେଶ ସମ୍ପ୍ରଭୁତ ରହିବା ପାଇଁ ଆଙ୍କ ପାଖରେ ସଂକଳ୍ପ କେଉଁ ଜାଗାରେ ଅଛି, ଆକୁ ଚିନ୍ତା କରି ସେ ତା ପାଇଁକା ଏକ ଦସ୍ତାବିଜ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିଥିଲେ, ଯଦ୍ୱାରା ଆମେ ନାମକୁ ମାତ୍ର ମଣିଷ ଶରୀର ରୂପୀ ଗୋଟିଏ ଜୀବ ହିସାବରେ ବଞ୍ଚି ରହିବା, କିନ୍ତୁ ସଂସ୍କୃତି, ସମ୍ପ୍ରଭୁତା, ରାଷ୍ଟ୍ରପ୍ରେମ, ଏ ସମସ୍ତ ଜିନିଷ ଆମ ଶରୀର ଭିତରୁ ବିଲୋପ ହେଇଯିବା ଦରକାର। ଏହାକୁ ଚିନ୍ତା କରି ସେ ଆର୍ଥିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସେ ଆମକୁ କେମିତି ପରାଧୀନ ରଖିବେ, ତା ପାଇଁକା ଏକ ପରିକଳ୍ପନା କଲେ, ଯେଉଁ ପରିକଳ୍ପନା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅବସ୍ଥାରେ ଆମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣୁଛେ ସେଇଟା ଆର୍ଥର ଡଙ୍କେଲ ପ୍ରପୋଜାଲ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଭାରତ ବିଚାର କଲା ସେଇ ଲାଇନ୍ରେ ସିନା, କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତରେ ଇଏ ଯେଉଁ ଲଢ଼େଇ ଥିଲା, ଇଏ ଯେଉଁ ଡଙ୍କେଲ ପ୍ରପୋଜାଲ ବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅବସ୍ଥାରେ ଗ୍ୟାଟ୍ ଆଗ୍ରିମେଣ୍ଟ, ଏବଂ ସେଇଟା 1994 ରୂପ ନେଲା WTO ବା ୱାର୍ଲଡ ଟ୍ରେଡ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ, ବିଶ୍ୱ ବାଣିଜ୍ୟ ସଂସ୍ଥାନ ବୋଲି ଯେଉଁ କହୁଛେ, ଇଏ ପ୍ରକୃତରେ ଦେଶକୁ ଏକ ପ୍ରକାର ଜାଲ ଭିତରେ ଛନ୍ଦି ଦେବାର ଯେଉଁ ପ୍ରୟାସ, ୟାକୁ ଆମର ସ୍ୱଦେଶୀ ଜାଗରଣ ମଞ୍ଚର ପ୍ରତିଷ୍ଠାତା DB ଠେଙ୍ଗଡ଼ି, ଅର୍ଥାତ୍ ତାଙ୍କ ପୁରା ନାମ ହେଉଛି ଦତ୍ତାତ୍ରେୟ ବାପୁରାଓ ଠେଙ୍ଗଡ଼ି, ସିଏ ଆକୁ ହୃଦୟଙ୍ଗମ କରି ଜାଣିପାରିଲେ
जे प्रकृतरे आम देश बर्तमान जाउची बिक्री हवा पई का बा कंट्री ऑन सेल सेतरु किभली भाबरे राष्ट्र को बंचा जीवो सेति पई ए स्वदेश जागरण मंच को 1991 मसिया नवंबर 22 तारिख दिन ताकू जीवन न्यास कले। आज समय रे कौलिक वृत्ति को नै निजर गुजरण मेंटेबा खूब काठी कर हेले सेही कौलिक वृत्तिर उत्पादित द्रव्य मानकर चाहिदा एबे भी अछि। ए मशीन जुगरे भी आज अनेक चासी धान काटिबा पई दा को आपणै छि। एबे भी प्रतिटि घरे लुहार कता कटोरी देखिबा को मिले। केवल एसबुर बिक्री पई बजार आवश्यकता अछि। ए कथा को खूब भल भाबरे बुझी छि स्वदेशी जागरण मंच। स्वदेशी जागरण मंच ये मंचर सबुठार बड़ कथा होची समाज रे जो लोग निष्पेषित दारिद्र रेखा तले अच्छा जो मैंने रोजगार करने अक्षम होती से अर्थनीतिर के समृद्धि हम से मैंने केमती से कमिंग जेनेरेसन आसवा जो जेनेरेसन अच्छे से आग को आसीपारे से आर्थिक स्थित केमती उन्नति घटे से विभिन्न पॉलिसी करवा विभिन्न योजना चिंता करवा पॉलिसी और योजना विभिन्न फोरम कथा जमी केन्द्र सरकार हूँ राज्य सरकार पाखे उपस्थापन करवा आंतर्जा क्षेत्र आपको मत उपस्थापन करवा ये हूँ स्वदेशी जागरण मंच मुख्य कम एवं ये कम आज दीर्घन धरी एवं आगामी दिन में आहरी सारित कर देशर प्रत्येक लोकं केमी अर्थनैतिक अभिवृद्धि घटी पार से जगपूर्ण आस्ते चेष्टा कर किसी पाइबार आशे नुहे सम्मान बचार इच्छा आम देश आज अनेक व्यक्ति निजर छोट बड़ शिल्प मान खोली बसी से ही शिल्प सबू बंची रहू शिल्पपति माने निजर उत्पादित सामग्री बिक्री पाई बजार पातु एथिपाई स्वदेशी जागरण मंच सदा तत्पर। स्वदेशी जागरण मंच केवल एक मंच नुहे एक आह्वान 90 दशक आरंभ होता आर्थिक उदारीकरण नीति फल आम देशर अणु क्षुद्र मध्यम तथा कुटीर शिल्प हस्तशिल्प और बृहत स्वदेशी उद्योग समूह विदेशर होता सस्ता द्रव्य जो विपुल क्षतिग्रस्त ए सबको आखि आगे रखी दत्तात्रेय बापू राव ठेंगड़ी 1991 मसीहा नवेम्बर 22 तारीख में एक मंच गढ़ी मंचर ना थिला स्वदेशी जागरण मंच। स्वदेशी जागरण मंच एठे अनेक लोक एकाठी हमें सत हेले संगठन कहुए यह एक मंच एटी कौन निर्दिष्ट संप्रदाय नाठी कौन निर्दिष्ट राजनैतिक दल ना एटी कौन निर्दिष्ट गोष्ठी ना एठी एकाठी हूँ केवल भारत को भल पाता मनीष मैंने निज माटी किसी कर इच्छा रखि मनीष मैंने संपूर्ण विश्व जितेबाला लिबरलाइजेशन प्राइवेटाइजेशन ग्लोबलाइजेशन कथबार्ता आसला एवं WTO नामक विश्व वाणिज्य संगठन नामक एक संस्था निर्माण हवा को बसला से समय भारतर विशिष्ट अर्थनीतिज्ञ तथा श्रमिक नेता एवं जन मौलिक चिंतक दत्तपंत ठेंगड़ी द्वारा एक चिंतन करागला जे ये प्रकार वैश्वीकरण वा बाजारीकरण वा आर्थिक वैश्वीकरण ना रे जो बाजारीकरण ताकु प्रतिहित करिया पाई तथा भारतर आर्थिक व्यवस्था को सुदृढ़ समृद्ध तथा सुरक्षित रखिया पाई एक मंच आवश्यक जो मंच रे के समस्ते भागीदार हो पारे ए प्रकार समविचारी एवं आर्थिक क्षेत्र काम करथवा देशर प्रोडक्टिविटी काम करथवा सब लोक जोड़ी काम ये भारतीय अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करा जाई परिबा सुरक्षित करा जाई परिबो ए वैश्विक षड्यंत्र स्वदेशी जागरण मंच 1991 मसीह WTO प्रारंभ संगे संगे भारत में प्रारंभ हला। स्वदेशी आपणंतु देश बंचंतु यह स्वदेशी जागरण मंच आह्वान यही आह्वान रे अनुप्राणित अनेक व्यक्ति आज स्वदेशी द्रव्य को आपणई अन्य मानकु आपणई प्रवर्तौछंति। आज समय रे यह एक भल लक्षण भारत जदि यही धारे रे आग को बढ़े ताहले भारतर अर्थनीति अनेकांश रे सुदृढ़ हो पार भारत तथा भारतर नागरिक आर्थिक स्तर में केमती सुदृढ़ हो पारे से स्वदेशी जागरण मंच सतता प्रयासरत बर्तमान चलती अर्थ सृजन एवं रोजगार सृजन कार्यक्रम
गत कोरोना महामारी समय रे जो लोक मैंने अन्नक रोजगार दे जो मैंने रोजगार सृष्टि करते हजार हजार संख्यार सम्मानित करशेष को आई संस्था मान गोटे बड़ प्रयास हूँ कोरोना वैक्सीन को पैटेंट फ्री करने पैटेंट मुक्त करने स्वदेश जागरण मंच एक बड़ आंदोलन चलता जो थे षाठी देशर नागरिक सामिल होते षाठीटा देशर लोक गोटे दस्तखत अभियान में सामिल होते जे कोरोना वैक्सीन को पैटेंट फ्री कर केवल ओडिशा रु लक्ष्य रु अधिक दस्तखत आसला। आज समय आम सस्ता सुंदर चक्कर में द्रव्यर मजबूतपण को भूली जाऊ विदेशी विशेषकर चाइना या जिनस सबको घर को आणुछु हेले केबे यार स्थायित्व उपरे भरोसा करि पारु नहंती। अन्य पक्षरे हिसाब करि देखिले अधिकांश समय रे आमे सस्तारु हिनुस्ता होउछु। स्वदेशी जागरण मंच कहे एक कथा समय थाउ थाउ बुझि जीवा दरकार जेउथिरे आम देशर विकास घटिबो। चाइना वस्तु केमिति वर्जन करा जीवो ता पई स्वदेशी जागरण मंच भुवनेश्वर रे विभिन्न जगार प्रदर्शन करछि एवं चाइना वस्तु वर्जन करने लोक को आह्वान कर आपथे चाइना आम देश में आम पाकिस्तान को सीना आम शत्रु राष्ट्र बोली भावु किंतु प्रकृत में आमर शत्रु राष्ट्र हूँ चाइना जे कि दुर्भाग्यर विषय आम देश में चाइनार चाइना वस्तुर व्यवहार अन्न देश मान तुलन बेसी जो थे कि 4 बिलियन डॉलर आमर प्रति वर्ष चाइना सांगे वित्तीय घाटा व्यावसायिक वित्तीय घाटा होता सत्वे भी आम मैंने चाइना जिनस व्यवहार बंद करूने से आम लोक जागृत करने चाइना व्यवहार वस्तु केमी व्यवहार न करूँ ए बारंबार प्रत वर्ष आम ए विषय लोक सचेतन करूँ। आम भारतीय आम स्वाभिमानी आम भोक सही जाऊँ भेक आम सब अन्न उदाहरण साजी था आम नाइबा पिंधार सामग्री सबको विदेशी कंपानी उपर निर्भर करमें भावि विदेशी कंपानी पोशाक परिपाटी में आम अधिक सुंदर अधिक स्मार्ट हेले थरे आम देश में या पोशाक पिंधि देखत ना आम के सुंदर आम देश पोशाक आम भितर आमको सुंदर कर अनेक जागरण मंच जहाँ प्रति अणुरे भरी रही जातीयतार महामंत्र जहाँ प्रति पृष्ठा लेखा अच्छी स्वदेशी स्वाभिमान और स्वावलंबी कथा जहाँ को नहीं आज प्रति ओडिया तथा प्रति भारतीय आज आगक बढ़ापी संकल्प नहीं। आज समय विदेश मान आमदानी होता सस्ता द्रव्य जो भारतीय बजार अनेकांश क्षतिग्रस्त हो तेणु स्वदेशी जागरण मंचर एक अंशविशेष भारतीय विपणन विकास केन्द्र बा सीबीएमडी तारी माध्यम रे पुनर्बार उक्त उद्योग को पुनरुत्थान करने सहित पूर्व गौरव को फेर आने को प्रचेषा जारी रही क्रम राउरकेलार अनुष्ठित होता यह स्वदेशी मेला एक निमित्त प्रयास मात्र एक मंच ना मंच भी कौन जे समस्त इधर सामिल हो पारे कौन दल ना मत ना पंथ ना कौन जाति ना ये समस्त नहीं समस्त गोटे एंट्री पॉइंट आदि अच्छी समस्त गोटे द्वर्म अच्छी समस्त आसतु जो मूँ ए देश भल पाइबार अच्छे ए देशर परंपरा ए देशर अर्थनीति की से ग्रहण करमिल हूँ। अनेक अनुभव और अनुभूति को पाठे कर स्वदेशी जागरण मंच आज आगक चली भारतीय बजार रे सृष्टि करिछि नुआ एक संभावना जाग्रत करिछि अनेक सुप्त मन जाति प्रेम पुणी देश प्रेम वार्ता बांटुछि पुणी एकाठी करुछि अनेक सच्चा देश प्रेम। स्वदेशी जागरण मंच गोटे एमती मंच जो मंच के देशर अर्थनीति को आंतर्जातिक स्तर विभिन्न स्थान रे विभिन्न फोरम रे उपस्थापना करिथाय एवं देशर अर्थनीति कुआडे जाउछि राज्यर अर्थनीति कुआडे जाउछि लोकंकर कौन से लाभ होउछि बा क्षति होउछि ये समस्त विषय रे स्वदेशी जागरण मंच सबुठारु अधिक आग्रह प्रकाश करथाय एवं यथोचित स्थान रे उपयुक्त स्थान रे उपयुक्त प्लेटफॉर्म रे आकु उपस्थापना करथाय विभिन्न समस्या रे जो जनता विभिन्न समस्या रे जुझुछन्ति
से समस्या को समाधान करिबारे स्वदेशी जागरण मंचर सबुठारु बड़ प्रयास थाए। स्वदेशी जागरण मंच तार ए गतिरु केबे विरत हेबो नाही, आउ कार उद्धारणु को धरी ता पाखरे बंधा पड़ी जीव नाही, काहेकि ना यहा कोनसी संगठन नहीं एक मंच। लोगों में देशभक्ति का जागरण होना चाहिए, देश के लिए त्याग करने का आह्वान होना चाहिए, सब कुछ हो सकता है।